गाइस पहुंच चुके हैं पार्किंग में, तो अब इसी में जाएंगे हम घर। चलते हैं मस्त। कुनाली को भी इसमें बैठने बैठो। सौरभ जोशी जैसे उन्होंने आज उनको मिल गई है सुपर कार चलाने के लिए और बड़ा मजा आएगा। आप लोग भी देखें लास्ट तक। चलो ब्रेकफास्ट हो गया है, सभी रेडी हो रहे हैं, फिर हम जाने वाले हैं आज यॉट पे फैमिली को लेके फर्स्ट टाइम। अब आगे लंच के लिए। वीडियो अच्छी लगी हमने रोटी मंगाई थी और साथ में दाल। इस खाने के बाद चाय भी आ गई है मस्त। देखो तो अनुने भाई लेके आए हैं अपनी जीटी, और क्या मस्त लगती है। देखो भाई ये तो बहुत ही नीची है। साथ में आप लोग पहली बार बैठा हूँ, मेरे को चलानी है। हाँ चलाऊंगा ना, चला सकता हूँ ना। और भाई सामने का व्यू देखो कितना प्यारा लग रहा है यार। तो गाइस टाइम आ चुका है दुबई में पहली बार गाड़ी। सौरभ जोशी फैन क्लब, ऐसी वीडियो आप लोगों को आती रहेंगी।